बहुत दिन से मेरा खांसी लेकर वीडियो बनाने का मन था। अभी सर्दी का मौसम चल रहा है, सब लोग आजू बाजू में खांस रहा है, तो आज का टॉपिक मेरा खांसी लेकर है। खांसी जो होती है, सब लोग ऐसे बोलते हैं सीज़न चेंज है, अभी वायरल फीवर, वायरल कुछ इन्फेक्शन लग गया। एक्चुअली खांसी क्यों होती है, इसके ऊपर एनालिसिस करते हैं। फर्स्ट, आप लोगों को पता है जो बाहर जितना माइक्रोब्स रहता है, हमारा बॉडी के अंदर 40 ट्रिलियन सेल्स है और माइक्रोब्स रहता है लगभग 39 ट्रिलियन। ऑलमोस्ट सेम अमाउंट ऑफ सेल्स अंदर माइक्रोब्स का रहता है। तो ऐसे नहीं है बाहर कोई वायरस बैक्टीरिया आ गया और आपका अंदर वो नहीं है, वो ऑलरेडी मौजूद है। जब उसका ऑप्टिमम एटमॉस्फेयर मिल जाता है, आपका बॉडी के अंदर, इंटेस्टाइन के अंदर ऑप्टिमम एटमॉस्फेयर मिल जाता है, तो वो ग्रोथ कर लेता है। कैसे? बाइनरी फिशन में, मतलब 2 से 4, 4 से 8, 8 से 16 ऐसे नंबर में वो इंक्रीज़ हो जाता है। उसका ग्रोथ अनलिमिटेड हो जाता है, अनकाउंटेबल हो जाता है, और उसी ग्रोथ के साथ साथ वो टॉक्सिन सीक्रेट करता है। तो उससे आपका सिम्टम्स आ जाता है, फ्लम आ जाता है, कॉफ आ जाता है। तो ये है एक्चुअल सिचुएशन आपका खांसी के लिए। और क्या क्या सिचुएशन होती है जब आपका इम्यूनिटी कम है? कैसे समझेंगे? बॉडी के अंदर विटामिन डी का मात्रा ऐसे कम हो जाने से आपका काफिंग सिचुएशन आ जाता है, कफ आ जाता है, आपका लैरिंग्स के ऊपर इरिटेशन आ जाता है। कैसे? विटामिन डी कम हो जाने से ब्लड में एक्सेस कैल्शियम हो जाता है। वो कैल्शियम डिपॉजिट हो जाता है लैरिंग्स के ऊपर, तो उससे एक इरिटेशन होता है, उससे कफिंग आ जाता है। जिसको ये सिचुएशन है वो साल भर खुक खुक करता ही रहता है। फिर विटामिन डी कम हो जाने से आपका इम्यूनिटी बहुत कम पड़ रहा है, आपका एलडीएल 100 मिलीग्राम पर डेसीलीटर के नीचे आ गया, तो भी आपका इम्यूनिटी कम हो जाता है, आपको बार बार इन्फेक्शन लग जाता है, उससे आपका खांसी आ जाता है। तीसरा क्या है? आपका स्टोमक एसिड कम पड़ गया। सबका ही ये कम पड़ जाता है आजकल, बचपन से ही कम हो जाता है, क्योंकि ज़्यादा शुगरी आइटम्स खाने के लिए स्टोमक पीएच जो रहना चाहिए 1.5 to 3, उससे ज़्यादा होने लग जाता है। तो क्या है, इसोफेगस और स्टोमक के इन बिटवीन जो स्फिंक्टर है वो ठीक से बंद नहीं हो पाता है। तो आप जब खाना खाते हो तो खाना हजम करने के लिए जब HCl निकालता है एपिथेलियल सेल से, जो गैस्ट्रिक जूस निकालता है, वो सब सारे और भी एसिडिक है, वो स्फिंक्टर ठीक से बंद नहीं हुआ, इसलिए इसोफेगस तक आ जाता है, आपको इरिटेशन देता है, आपका जलन होता है, गैस्ट्रिक रिफ्लक्स होता है, इससे भी आपका लैरिंग्स अफेक्टेड हो जाता है, तो उससे आपका क्रॉनिक कफ आ जाता है। चौथा क्या है? आपका शरीर में ज़्यादा ही ग्लूकोज है, आप डायबिटिक हो, इंसुलिन रेजिस्टेंस पर्सन हो, तो आपका विटामिन B12 कम पड़ जाता है, क्योंकि आप ज़्यादा प्रोटीन रेड मीट खाते नहीं हो, रेड मीट से आपका डर है, तो अंडे आप खाते नहीं हो कोलेस्ट्रॉल का डर से, मगर वो तो गलत है। मैंने अंडा वाला जो मेरा वीडियो है वो देखने से आपको क्लियर हो जाएगी, उसमें मैंने अच्छा करके समझा दिया अंडे से कोलेस्ट्रॉल का क्या क्या सिचुएशन होता है, एक्चुअल साइंस बता दिया गया है। तो आप अंडे वाला वीडियो ज़रूर देख लेना। और क्या है, वो आप अंडे नहीं खाते हो, वो आप रेड मीट नहीं खाते हो, फिश नहीं खाते हो, तो उससे आपका विटामिन B12 कम पड़ जाता है। विटामिन B12 कम पड़ जाने से भी आपका क्रॉनिक कफ आ जाता है। ये रिसर्च पेपर्स में रिव्यू करके मुझे पता चला है। फिर आपको थायराइड प्रॉब्लम है, आपका थायराइड इनलार्ज हो गया है। थायराइड इनलार्ज हो जाने से वो लैरिंग्स के ऊपर प्रेशर डालता है, तो उससे भी आपका क्रॉनिक कफ आ जाता है। सबसे ज़्यादा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बॉडी में ही है। आप जैसे जैसे खाना डाल रहे हो तैसे तैसे आपका ब्लड पैरामीटर रेगुलेट होते जा रहा है, तो आप समझ नहीं रहे हो, आपका थायराइड एक्चुअली अफेक्टेड है हाई ग्लूकोज के वजह से, तो आपका क्रॉनिक कफ आ जाता है। हर सीज़न में हर तरह का कफ आपको परेशान करके रखता है,
ये आपका ग्लूकोज टॉक्सिसिटी का नतीजा है। फिर आपका कफ तो हो गया, कफ क्यों होता है आपको थोड़ा बहुत समझ आया। लंग्स में कोई इन्फेक्शन है तो भी कफ आ जाता है। वो लंग्स इन्फेक्शन क्यों आता है? क्योंकि आपका इम्यूनिटी कम है। और लंग्स सबसे ज़्यादा नाजुक है क्योंकि रेस्पिरेटरी पाथवे में सबसे ज़्यादा पैथोजन से एक्सपोजर लेता है। क्योंकि आप इनहेल एक्सेल करते हो, इससे लंग्स को सबसे ज़्यादा पैथोजेनिक कंटामिनेशन का चांस रहता है, डायरेक्ट एटमॉस्फेयर के साथ रिलेशन रहता है, इसलिए लंग्स सबसे ज़्यादा नाजुक है। हमारा बॉडी दिन में लगभग 1 से 2 लीटर तक कफ बना लेता है। हम लोग समझते नहीं हैं, वो निकाल जाता है। हमारा जो ड्रेनेज सिस्टम है बॉडी के अंदर जैसे कि तैसे निकाल जाता है, थ्रू यूरिन, थ्रू स्टूल, थ्रू पार्सपिरेशन, थ्रू सलाइवा, थ्रू आई स्लज, थ्रू ईयर स्लज, ऐसे करके निकाल ही जाता है। कब आपका नोटिस में आता है? जब आपको सिम्टम्स मतलब जो फ्लैम तैयार हुआ है निकाल नहीं पाता है, ब्लॉकेज है, ब्रीदिंग ठीक से नहीं हो पाता है, क्रॉनिक कफ आ गया, तब जाके आपको सिम्टम्स लगता है जो हाँ कफ आ गया। मगर कफ बनता ही रहता है, निकालते रहता है। ऐसे नहीं है कफ अभी थोड़ा ठंड लग गया तब कफ बने हैं। अभी ठंड लग गया, आपका जो निकालने का पाथवे है सारे ब्लॉकेज आ गया, तो इसलिए आपको मालूम पड़ गया हाँ कफ आ गया है। ये पूरा साल पूरा दिन रात 24/365 चल रहा है आपका सिस्टम, तो इसमें ब्लॉकेज नहीं आना चाहिए, पाथवे में कोई रुकावट नहीं आना चाहिए। और आप कैसे समझेंगे आपका कफ कैसे हुआ है? वो कलर देख के थोड़ा बहुत पता चलता है। कैसे? जो क्लियर है, जो आपका कफ जो आप स्पीट किया क्लियर है, तो मतलब ये कुछ वायरल इन्फेक्शन है। आपका कफ का कलर थोड़ा येलोइश है तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। इसके मतलब हुआ आपको ये 10-14 डेज तक आपको झेलना पड़ सकता है। आपका कफ का कलर ग्रीनिश हो गया मतलब इन्फेक्शन ज़्यादा है, एंटीबायोटिक लेना पड़ेगा। कफ ब्लैक हुआ मतलब ज़्यादा पोल्यूशन है, अदरवाइज़ आप स्मोक करते हो, अदरवाइज़ ज़्यादा ही ब्लैक है, आप ठीक से स्क्रूटिनी करोगे तो ऐसे पता चल सकता है ब्लड आ रहा है। और पिंक अदरवाइज़ रेड हुआ मतलब ब्लड आ रहा है। क्रॉनिक कफ से कभी कभी वो वेसल्स ब्लड वेसल्स टूट जाता है तो उससे ब्लड आ सकता है, नेज़ल जो पाथवे उधर से आ सकता है। तो आपको फॉलो करना चाहिए किस तरह का कफ आपका हो रहा है और खांसी कैसे होते जा रहा है, कितना दिन तक रह रहा है, टेम्परेचर है क्या नहीं, ये सब आपको नोटिस करना चाहिए। तो इसका रेमेडी क्या हो सकता है? रेमेडी सेम है। रेमेडी आपको ग्लूकोज कम करना पड़ेगा। आप कीटोजेनिक डाइट फॉलो कर लीजिए, आपको पता चलेगा। सर्दी का मौसम आया, आजू बाजू में सब लोग खस रहा है, कफ निकल रहा है, स्नीजिंग कर रहा है, मगर आपका नेज़ल पाथवे सूखा रह गया, तो आपको पता चलेगा हाँ असलियत ये है। जब तक आप ग्लूकोज रिस्ट्रिक्टेड डाइट प्रैक्टिस नहीं करोगे आप ये महसूस नहीं कर सकते हो। और रेमेडीज़ के लिए सबसे पहले विटामिन डी लेनी चाहिए। आपको रेगुलर डोजेस में, स्पेशली सर्दी का मौसम में, विंटर सीजन में विटामिन डी लेनी चाहिए। कैसे लेना पड़ेगा विटामिन डी, किस मात्रा में, किस तरह का विटामिन डी आपको लेनी चाहिए, मेरा विटामिन डी के ऊपर 2 वीडियो बना हुआ है, आप प्लीज़ देख लेना। थोड़ा काढ़ा पी सकते हैं, अदरवाइज़ आप बे लीव्स और सिनामन को बॉयल करके उसी को सिप कर सकते हैं। बे लीव्स के ऊपर बहुत सारे पेपर्स है, बे लीव्स के अंदर जो नेचुरल ऑयल्स रहता है वो खांसी के कफ के ऊपर बहुत इफ़ेक्टिव रहता है। नेक्स्ट आप क्या कर सकते हो, इफ़ेक्टिव तरीका वो है, आपका जो बहुत ज़्यादा कफ हो गया तो आप कैल्शियम लैक्टेट मतलब छेना काटने के लिए, दूध मिल्क को काडल करने के लिए जो छेना पाउडर होता है, कैल्शियम लैक्टेट किसी भी फार्मास्यूटिकल शॉप में मिल जाता है। ऐसे कलकत्ता में तो बहुत ही आसान है, वेस्ट बंगाल में ये स्टेशनरी शॉप में ही मिल जाता है। इसको बोला जाता है छाना काटर पाउडर। छेना काटने के लिए, मिल्क काडल करने के लिए जो पाउडर है
उसी पाउडर को आप थोड़ा 1/4 टीस्पून उसके साथ पानी मिला के थोड़ा सेमी सॉलिड जेल टाइप बना लीजिए। फिर किसी के साथ पानी के साथ ऐसे ही पी लीजिए, अदरवाइज़ थोड़ा बहुत दही के साथ ले लीजिए, मगर दही कोल्ड नहीं होना चाहिए। तो ऐसे आप कैल्शियम लैक्टेट ले लेंगे तो लैरिंग्स के ऊपर इसका बहुत सूदिंग रहता है। मगर कीटोजेनिक डाइट इज़ द परमानेंट सोल्यूशन फॉर योर क्रॉनिक कफ, डोंट फॉरगेट इट। तो प्लीज़ आपका ग्लूकोज को कम करने का कोशिश कीजिए, अपना ग्लूकोज लेवल जितना कम कर सकते हो कर लीजिए। और एप्पल सीडर विनीगर यूज़ कीजिए। एप्पल सीडर विनीगर से भी आपका वो स्फिंक्टर के ऊपर स्टोमक एसिड मेंटेन रहता है। मगर कभी भी वो कफ सिरप मत पीजिए, ये एक्चुअली टॉक्सिक होता है। बाहर कंट्री में, अब्रॉड में कफ सिरप लेना बैन हो चुका है बहुत साल पहले से ही, मगर अभी भी हमारा देश में कफ सिरप चलता है। प्लीज़ कफ सिरप भूल करके भी मत लीजिए, वो टॉक्सिन्स होती है, उसके वो न्यूरोलॉजिकल डैमेज करता है, ब्रेन सेल में डैमेज लाता है। तो कफ सिरप बिल्कुल मत लीजिए। आप कैल्शियम लैक्टेट, एप्पल सीडर विनीगर, विटामिन डी, कीटोजेनिक डाइट, ये सब ट्राई कर लीजिए।